एक विवाह ऐसा भी, शादियां आप लोगों ने काफी देखी होंगी, हम लोगों ने भी देखी हैं, लेकिन ये शादी कुछ अजीब है, कुछ अलग है। जब आप लोगों को इस शादी के बारे में पता चलेगा तो आप लोग भी दंग रह जाएंगे कि शादियों में आप काफी बार गए हैं, लेकिन इस तरह की शादी जम्मू एंड कश्मीर में पहली बार होने जा रही है। आज U4 वॉइस पे एक्सक्लूसिव हम आपको दिखाने जा रहे हैं एक ऐसी शादी जिसके अंदर दूल्हा अपनी बारात लेके हेलीकॉप्टर पे जाएगा और दुल्हन को हेलीकॉप्टर में लेके आएगा। तो जिस तरह से आपने सुना ही था, दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे, तो दिलवाले जो है दुल्हनिया को ट्रेन में लेके आए थे शाहरुख खान, अगर बात करें काजोल को, लेकिन यहाँ का शाहरुख खान अपनी काजोल को हेलीकॉप्टर में लेके आएगा। इस वक्त हम गंग्याल में है। गंग्याल में अनिल जी की शादी होने जा रही है, जो कि नेहा के साथ हो रही है। अनिल जी गंग्याल के रहने वाले हैं। इनके पिताजी ने सपना देखा था कि हेलीकॉप्टर में वो बारात लेके अपने बड़े बेटे की जो है बारात सबसे पहले हेलीकॉप्टर में लेके आएंगे, लेकिन किसी कारणवश वो सपना पूरा न हो पाया। तो अब इन्होंने कोशिश की है कि इनका जो छोटा बेटा है उसकी बारात जो है हेलीकॉप्टर में जाए। तो फिलहाल आज हम आपको एक ऐसी फैमिली से मिलवाएंगे जिनके बेटे की शादी है, छोटे बेटे की। उनका नाम अनिल है, गंग्याल के रहने वाले हैं और उनकी जो बारात है वो हेलीकॉप्टर में जाएगी। ऐसा पहली बार होने जा रहा है कि जम्मू कश्मीर में कोई दूल्हा अपनी बारात और अपनी दुल्हनिया को हेलीकॉप्टर में लेके आएगा। तो ये उनकी शादी का कार्ड है, अनिल वेड्स नेहा। अनिल गंग्याल के रहने वाले हैं और नेहा जी आरसपुरा की रहने वाली हैं। ये शादी होने जा रही है, आज बारात है इनकी। अभी आप देख सकते हैं सांस का कार्यक्रम चल रहा है यहाँ पे। बारात आने से पहले, सीरतबंदी होने से पहले जो है सांस की जाती है और उसके अंदर जो है काफी सारे जो है रिचुअल्स हैं, काफी सारे रिलीजियस काम किए जाते हैं जो कि शादी विवाह का जितने भी कार्य है उसको आगे बढ़ाते हैं। हम लोग कोशिश करेंगे जो दूल्हा है उससे बात करें, दूल्हे की मम्मा से बात करें, दूल्हे के ब्रदर से बात करें और उनके घर में जो भी लोग हैं उनसे बात करें कि ये जो शादी है हेलीकॉप्टर में, शादी हेलीकॉप्टर में बारात लेके जाने का इनके मन में क्या आया और किस तरह से ये जो है इस बारात को हेलीकॉप्टर से लेके जा रहे हैं। तो दिलवाले दुल्हनिया लेने जा रहे हैं हेलीकॉप्टर में। तो आइए बात करते हैं दिलवाले से, जिनका नाम अनिल है। अनिल जी, क्या सूझा हेलीकॉप्टर में बारात लेके जाने का? बड़ी खुशी हो रही है, पापा ने इतना कुछ किया हमारे लिए, बड़ा गर्व है, पापा ने इतना किया, हेलीकॉप्टर में हम बारात लेके जा रहे हैं, बड़ी खुशी हो रही है हमें। तो कैसा लगेगा हेलीकॉप्टर में आप दुल्हन को लेके आएंगे? बहुत अच्छा लग रहा है। तो आपकी जैसे अब शादी से पहले दुल्हन से बातचीत भी करते होंगे आप फोन पे, तो वो कैसे, मतलब क्या कहती थी कि आप हेलीकॉप्टर पे लेके? बताया नहीं था हमने कि हमने कुछ बताया नहीं। तो ये सरप्राइज है, तो सरप्राइज दे रहे हैं आप अपनी दुल्हनिया को। मुझे लगता है कि लोग अपनी वाइफ को खुश करने के लिए काफी सारे प्रेजेंट्स देते हैं, घर वालों से चोरी भी देते हैं। आपने तो बड़ा खुलेआम हेलीकॉप्टर लेके जा रहे हैं। ये पापा ने किया, जो भी किया, पापा की खुशी थी, ख्वाहिश थी। ये पहले भी पापा ने ट्राई किया बड़े भैया के लिए, मैं ट्राई पूरी नहीं, इस वक्त ट्राई पूरी होगी। तो अब आप अपनी वाइफ को पहला स्टार्ट का सपना ही हेलीकॉप्टर का दिखा रहे हैं। अगर वो बाद में बोलेगी अब मैंने अपने घर हेलीकॉप्टर में जाना, तो क्या करेंगे? करेंगे करेंगे, क्यों नहीं करेंगे। तो अब हर बार आरसपुरा हेलीकॉप्टर में जाएंगे। तो फिलहाल अनिल जी की मदर भी हमारे साथ, उनसे बात करेंगे। आंटी जी, क्या नाम है तुंदा? रीता जी, कितनी खुशी हो रही है तुम्हारे बेटे की मैरिज? बड़ी ज्यादा खुशी है। इनके पापा ने चलो ये काम किया है, इतना खुशी वाला काम किया, हेलीकॉप्टर किया। बड़े बेटे वाली किया तो नहीं कामयाब हो, छोटे बेटे वाली किया तो चलो कामयाब हुई है। कोई अस मते बड़े लोग भी है नहीं, अस दुकाना बच्चे करते ना, कोई सारी कोई फैक्ट्री, कोई कुछ नहीं, सिर्फ ये साड़ी एक खुशी है भाई। ऐसे हेलीकॉप्टर करते, सारा छोटा बेटा हूं ना हेलीकॉप्टर दुल्हन भी लेके घर आ रहा है। आंटी जी जेडी बड़ी नूं है वो तो नहीं नाराज होई? ना ना, वो बड़ी खुश है, बड़ी वो तो नाराज होई नहीं सकती, वो इन्नी खुश है, कोई आकर दी गल नहीं। वो भी जाओ नाल, दोए जाएंगे बेटे, बेटा भी जाओ दोए। तुसी भी नाल? हाँ जाना हेलीकॉप्टर पहले बैठे हो? हेलीकॉप्टर दो तीन बार बैठे थे ते उन लाड़ी नु हेलीकॉप्टर च लेके आना, ते मोहल्ले वाले भी सारे दिखे करते हैं, दिखे करते हैं। बड़ी खुशी है इस गलती। तो आइए अब हम अनिल जी के भाई से आपको मिलवाते हैं। अनिल जी, आपके ब्रदर की शादी है, कितनी खुशी है और हेलीकॉप्टर पे आप जा रहे हैं? मेरे पापा ने जो भी कर रहे हैं हमारे लिए कर रहे हैं, खुशी के लिए, क्योंकि हमारी खुशी के लिए वो जो भी कर रहे हैं सब अच्छा कर रहे हैं जी। तो क्या कहना चाहोगे, कितनी खुशी हो रही है? अगर हमसे ज्यादा खुशी है, हमसे ज्यादा खुशी है हमें, जो कुछ भी हमारे पापा कर रहे हैं हमारे लिए करते हैं। क्योंकि मेरे टाइम पे कर रहे थे तो थोड़ा सा उनके वजह से रुके थे। इस बार यह है कि पापा ने प्रोसीजर बड़ा अच्छा किया, स्टार्टिंग से ही कर लिया कि वो उन्होंने काम लिया उसमें कर दिया।
जी कुछ चलो आइए अब हम आपको घर की कुछ महिलाओं से बात करवाते हैं। आपका क्या नाम है? ज्योति जी, कितनी खुशी हो रही है? आपकी भी शादी हुई होगी, कभी ऐसा सुना था आपने हेलीकॉप्टर पे बारात जाती है? सुना तो है, हाँ पर जी। देखा पहली बार है और मेरे पास तो शब्द ही नहीं है कि मैं कैसे बयान करूँ। मुझे बहुत ज्यादा एक्साइटेड। आपके भी जो परिवार है, आपके भी जो रिश्तेदार हैं, वो पूछते होंगे हेलीकॉप्टर पे जा रहे हो, कितना मतलब फेमस हो गए अब तो सारे। कुछ कह नहीं सकती, मेरे पास कोई शब्द ही नहीं है बोलने के। मुझे ज्यादा खुशी है कि हमारे फैमिली में फर्स्ट मेंबर है जो ऐसा किया है। तो फिलहाल शादी होने जा रही है, हेलीकॉप्टर पे बारात जाएगी और हेलीकॉप्टर पे जब बारात जाएगी तो गंग्याल से आरसपुरा तक बारात जाएगी और उसके बाद दुल्हन जो है आरसपुरा से गंग्याल आएंगी। जो अनिल जी हैं उनकी सिस्टर भी हमारे साथ, हम उनसे बात करेंगे। आपका क्या नाम है? कितनी खुशी हो रही है आपके भाई की बारात जो है हेलीकॉप्टर पे जा रही है? बयान नहीं कर सकती मैं कि इतनी खुशी हो रही है हमें कि फर्स्ट टाइम किसी ने जम्मू कश्मीर में ऐसा काम किया है। सभी जाते हैं, गाड़ियों में जाते हैं, कोई ट्रेन में, जैसे आपने शाहरुख खान की पिक्चर तो देखी है, तो वैसे ही हमने एरोप्लेन में नया ही इतिहास कायम किया है, तो इसलिए हमें बहुत ही खुशी है। तो फिलहाल ये बारात जाने वाली है हेलीकॉप्टर पे। हेलीकॉप्टर की बात करें तो सब लोग घूमने सोचते हैं कि हेलीकॉप्टर पे जाएंगे। मेरी भी शादी होगी तो लोग घर वाले यही है, घोड़ा घोड़ी या फिर जो भी होता है रथ होता है उस पे होता है। मैंने भी कभी नहीं सोचा कि हेलीकॉप्टर पे जा सकते हैं। अब मैं भी कुछ पैसे जोड़ना स्टार्ट करूंगा जिससे कि मैं भी सोचूंगा कि हेलीकॉप्टर अपनी बारात लेके जाए। फिलहाल अनिल जी की बारात हेलीकॉप्टर पे जा रही है और जो लोग यहाँ के हैं गंग्याल के, उनके लिए पहली बार ऐसा है और जम्मू कश्मीर के लिए पहली बार ऐसा है कि बारात हेलीकॉप्टर पे जा रही है। तो फिलहाल ये दिलवाला दुल्हनिया हेलीकॉप्टर पे लेके आ रहा है। ये एक्सक्लूसिव रिपोर्ट आप लोग देख रहे थे U4U वॉइस पे। आप बने रहे U4U वॉइस के साथ और हम कोशिश करेंगे जब बारात यहाँ से जाएगी हेलीकॉप्टर लेके, हम आपको लाइव दिखाएंगे और कोशिश करेंगे जब डोली वापस आएगी तो वो भी लाइव दिखाएंगे। आप लोग बने रहे U4U वॉइस के साथ। कैमरामैन संदीप सिंह के साथ आशीष कोहली की ये खास रिपोर्ट U4U वॉइस के लिए।